100 फुट की ऊंचाई से गिरने पर भी इसका सख्त खोल नहीं टूटता और बीज बाहर नहीं निकल पाते। केवल कोई खास उस्ताद ही इस सख्त फल के खोल में सेंध लगा सकता है। लेकिन इस बेहतरीन पेड़ के रिश्ते जंगल के अंडरवर्ल्ड में भी हैं। पहला संदिग्ध है हाथ की सफाई में माहिर अंगूठी। इस सख्त फल को तोड़ने लायक औजार सिर्फ इस तेज दांतों वाले रोडेंट के पास ही हैं। और जब अंदर मौजूद नट्स की बात हो तो ये इसमें हिस्सेदारी पसंद नहीं करता। अगर कुछ बीज बच जाएं, तो ये उन्हें जंगल में जगह जगह छिपा देता है ताकि बाद में उन्हें खा सके। लेकिन जंगल के इस चोर ने जगह जगह इतने बीज छुपाए हैं कि इसे खुद याद नहीं कि कहाँ छुपाए हैं। और ब्राजील नट अपनी तादाद बढ़ाने के लिए इन्हीं खोए हुए बीजों पर निर्भर है। अपनी बेशकीमती विरासत को ऐसे तरह तरह के जीवों के भरोसे छोड़ना लापरवाही लग सकती है, लेकिन कुदरत के नेटवर्क की यही खासियत है। ये शानदार आपसी सहयोग हमेशा कारगर साबित होता है। ये इतना भरोसेमंद है कि हर ब्राजील नट इसी अनोखे तरीके से पनपता है। ये ऐसी फसल है जो सिर्फ सेहतमंद और सुरक्षित वर्षावन में ही पैदा हो सकती है।